दोस्तों, आपने इस दुनिया में घर तो बहुत देखे होंगे, पर क्या आपने आज तक चींटियों का घर देखा है? जी हाँ, इनका भी घर होता है। आखिर वह अंदर से कैसे बने होते हैं, यह देखने के लिए एक लोहे को गर्म करके इन चिटियों के घर में डाल दिया जाता है। और हाँ दोस्तों, आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। पहले ही इसमें से सभी चिटियों को निकाल लिया गया है और इसके ठंडे होने का इंतजार करते हैं। और ठंडा होने के बाद इसके आसपास के सभी मिट्टियों को हटा देते हैं और इसे निकालकर इसके मिट्टियों को डंडे की मदद से धीरे धीरे हटाने लगते हैं। और इसके मिट्टी हटाने तक राम जी जो भी मेरी इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करेगा, उसकी सभी मनोकामना पूरी करना और कमेंट में जय श्री राम लिखना मत भूलना। तो दोस्तों, चिटियों का घर अंदर से कुछ ऐसे दिखता है जो देखने में बहुत ही सुंदर था। क्या आपने कभी सोचा था कि ये छोटी सी दिखने वाली चींटियां इतने बड़े बड़े काम करती है? इनके अच्छे काम के लिए एक लाइक तो बनता है ना दोस्तों।